जैसे जैसे बंदा आगे जाता जाता है साथ साथ नज़ारे बदलते जाते हैं। कभी चढ़ाई आ जाती है, कभी स्टीप रोड आ जाती है, कभी जंगल आ जाता है। तो माशाल्लाह बहुत ही मज़ा आ रहा है राइड करने का। साथ साथ रहिएगा, आपको भी दिखाते जाते हैं। कभी जंगल